हेलो एवरीवन, वी आर हियर विद अ पेशेंट फॉर जीनियोप्लास्टी, जॉ स्कल्पिंग एंड सम फेशियल करेक्शन विच इज अबाउट बकल पैड फैड. सो हियर वी सी दैट द चिन इज वेरी मच रिट्रूडेड एंड इनसाइड. जस्ट टर्न टू वन साइड, वी सी द चिन इज रिट्रूडेड, इट इज इनसाइड. सो ही नीड्स अ चिन, अ लोअर थर्ड ऑफ द फेस, प्रोपोर्शनेट लोअर थर्ड ऑफ द फेस. दैट इज वाई द चिन हैज टू बी एडवांस्ड बोथ हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली. Also, if we have a look at his face from the frontal profile, we see some asymmetry on both the sides. So basically, the right cheek, or so as to say the buccal pad fat, needs some correction. So, and also we see the drooping of jowl on the lower side and corners of the mouth. That's also because there is no bony support to hold the soft tissue in place. So it's a very classical case which requires genioplasty, a direct indication for genioplasty. So he needs genioplasty, jaw sculpting and some asymmetric correction. He also had an accident, but as he rightly says that these changes were something which is by birth, and he changes and he desires changes in his overall appearance, and we are quite sure we'll be able to provide a remarkable change for him. Yeah, thank you. So this is immediately after we've done a major horizontal advancement and a moderate vertical augmentation, genioplasty. You can see that his chin was hardly visible. It was really way back. And that's what we've done. We've got it forwards by 16 millimeters and 7 millimeters respectively. Now we're going to show you some other view. Very, very short lower third. As you can clearly see, how we also removed the buccal pad fat from the right side to get the facial asymmetry near the cheek corrected. Now, okay. Hello everyone, greetings from Richardson Hospital. Here we are. He's a 29-year-old male who has come all the way from Chhattisgarh to us, and he came with the chief complaint of a very retruded chin. So as you appreciate, these were the photos taken about 5 days ago. This is his fifth post-operative day, and we plan to discharge this patient today evening or maybe tomorrow morning. So before he goes, we wanted you to have a look at what was done during the surgery. So aap us taraf dekho. So you can appreciate, when I say retruded chin, you can see how retruded this chin was. And now we've done a horizontal augmentation for him, brought his chin forward. We've done a horizontal augmentation. And also, if you'd appreciate, he had an excessive buccal pad here, which we have removed, buccal pad fat. That is, we just place an incision right inside the mouth, nothing, no external scars, and we take out the excess amount of fat which is here. That's what we've done. We've done a right buccal pad fat removal, and we have done a horizontal augmentation of the chin segment, and now his retrusion is completely gone. His face is more symmetrical. If you compare the left and the right cheek, they are both the same now. So we are just going to appreciate the chin symmetry. We'll just remove the dinoplast and show you, so you can have a better look.
आँख बंद करो. दिस इज जस्ट अ स्प्रे विच हेल्प्स अस टू रिमूव इट. Dynaplast is a pain for most of our patients. It's a nightmare rather. And you know, all the male patients especially who have beard and hair, it gets really painful for them. So I'm just going to take it slowly. Dard ho raha hai? Thoda sa. Okay. We're almost done here. And that's it. So we're going to give him a mirror so that he can appreciate the change before and after surgery. आपको कैसे लग रहा है? अच्छा लग रहा है जी. आपको मैं साइड व्यू भी बताती हूँ क्योंकि आपका मेन कंप्लेन था कि आपका चिन बहुत अंदर है. हिज चिन वॉज इनसाइड. सो ये देखो, ये एक एंगल जो है मेंटोलेबियल फोल्ड, इतना बड़ा एक ग्रूव था यहाँ पे. ये पूरा हमने आगे लाया है. वी हैव ब्रॉट इट फॉरवर्ड एंड नाउ हिज चिन इज वेरी मच. और ये वो जो फैट डिपॉजिट था उसकी वजह से भी बहुत. हाँ, वो सब हमने हटा दिया. आपको कुछ बोलना है आपका? हाँ, यही कि जैसा वीडियो देखते थे सब ठीक वैसे ही है. बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी जगह है, बहुत अच्छा हॉस्पिटल है, ऑपरेशन बहुत अच्छा हुआ, स्टाफ डॉक्टर सब बहुत अच्छे हैं. ठीक है. सिटी का व्यू भी काफ़ी अच्छा है. यहाँ के टेरिस से पहाड़ है, सब बहुत अच्छा लगा यहाँ के. आपको टेरिस का व्यू अच्छा लगा? सो वी हैव अ ब्यूटिफुल व्यू आउटसाइड आवर ओटी कॉम्प्लेक्स. I mean, you've seen it in many of our videos, many of our pictures that we keep uploading. So here we are with a patient, a post-op patient, fifth day post-operative genioplasty procedure and buccal pad fat removal that was done. Patient is very happy and he really enjoyed his stay here. He's going home tomorrow and we wish him all the best. And do come to us maybe after a month for a review and we will see how it is. All right, the swelling which is there, it will subside, so you'll be able to appreciate the results even better. Okay chalo. Thank you aap to bilkul alag lag rahe ho. Main dekh raha hu 5 din ke baad lag raha hai koi aur aa raha hai andar. Baithiye. To maine jaise bataya waise karaya, lekin aapko scan nikala hai. Aapne scan dekha? Nahi, scan abhi lene ja rahe. Scan nahi hua abhi tak? Nahi. Dekho yaar. अच्छा, बहुत अच्छा है ना? आप कहाँ से हो अभी? छत्तीसगढ़ तो छत्तीसगढ़ भिलाई से काफी पेशेंट आने वाले हैं अभी यहाँ पे. यार हमारा रेफरेंस है. अरे यार हाँ, तो ऐसा पकड़ो. सो लुक एट दिस, ही हैज ऑलरेडी डन लॉट ऑफ रिसर्च. ही न्यू एग्जैक्टली व्हाट ही वांटेड. And he wanted increase in height like this. We've done increase in height there. We've got vertical, horizontal augmentation, extended genioplasty with jaw sculpting, and that's pretty much changed the entire face. Second thing, you see the swelling. He was not happy, so I did some work here. We did the buccal pad fat and some pexi to tighten that. So all done from inside the mouth. We've got good symmetry. I'm going to show you some side view. Look at that. That's it, please. So that's a side view. So you can see a very short stubby chin. Now a nice proportion. And this is going to get better because this is just 6 days after surgery. आपको कल निकल रहे हो सर? कल निकल रहे हैं कि आज निकल रहे हैं? अभी मॉर्निंग में करा लिए हैं, बोल रहे थे आज आपको डिस्चार्ज कर रहे हैं इसलिए. नहीं, आप जा सकते हो कल सवेरे. हाँ तो सर रात में निकल जाएंगे. जाते जाते 2 बजे के आसपास. 2 बजे कैब हो गया है. ओ इतना अच्छा, मिडनाइट था. अर्ली मॉर्निंग 6 में ना फ्लाइट टाइम है. ठीक है.
तो आपको जो भी डायटरी रिस्ट्रिक्शन सब कुछ बता दिया है ना जी, देखो 4 हफ्ते लगेंगे, पूरा ख्याल रखना अपने आप को, अभी तक फिलहाल सब कुछ एकदम अच्छा गया है, ऐसे ही जाना चाहिए। अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ, फीवर हुआ, ब्लीडिंग हुआ, कुछ भी हुआ, तो फिर उसको आप हमें बता दीजिए, फौरन बताओ, ठीक है ना। और एक मिनट, आपका स्टे सब यहाँ पे कैसा लगा, कैसा था? ठीक था सर, अच्छा था। कोई प्रॉब्लम हुआ? बस भीड़ बहुत ज़्यादा, भीड़ सॉरी यार, उम्मीद से ज़्यादा हमारे साथ लोग आ गए। हाँ तो बस वही था, वो थोड़ा प्रॉब्लम था। नहीं, वो भीड़ लग रहा है क्योंकि जगह थोड़ा छोटा है स्टे का सब, देखो ओटी हमारा दो है, सब कुछ है, लेकिन जो स्टे का है बहुत अभी हाँ की है। करेंगे गॉड विलिंग, वो भी कर देंगे। हाँ धन्यवाद। तो दिक्कत तो जरूर बिकॉज ऑफ स्टे बताए हमें, इसीलिए हमने पूछा हमको डॉक्टर साहब ने भी बताया। आपको देख के, आपके काम को देख के सब भूल गए, सब भूल गए, सब भूल गए। शुक्रिया। नहीं, सब बहुत अच्छा, उसमें कोई वो नहीं है, बस हाँ। थोड़ा भीड़ था, और कोई बात भीड़ था सही। और हॉलीडे टाइम भी है, उस वजह से भी ज्यादा होंगे। अगर मैं यहाँ पे होता तो भीड़ रहता है थोड़ा बहुत ज़्यादा, बिकॉज पेशेंट्स आते हैं दूर दूर से, और लोकल भी आ जाते हैं सडनली, कोई बच्चे आ जाते हैं तो फिर उनको प्रायोरिटी देते हैं, जल्दी कर देते हैं, तो इसके वजह से प्लानिंग आप लोग का फिर हो जाता है। कोई एक्सीडेंट पेशेंट या बच्चे, ये दोनों बीच में आ जाते हैं इमरजेंसी की वजह से। तो वही डॉक्टर साहब को बोला, इंडिया में जितने दूर से हम अभी आए हैं, नियर बाय में कोई नहीं आया है। नहीं सर के पास इंडिया के हाँ बाहर से आते हैं ज़्यादा, लेकिन इंडिया से देखो अभी अमेरिका से कल पेशेंट का सर्जरी होने वाला है, लेकिन वहाँ से लोग आते हैं बिकॉज मेरे बारे में जानते हैं काफ़ी सालों से। इंडिया में आप लोग मतलब एक कोने में हो, ये भी एक कोना है, ये भी एक कोना है, तो फिर आने जाने का मुझे मालूम है क्या प्रॉब्लम है, इंटरनेट खाने का प्रॉब्लम है, रहने का प्रॉब्लम है। सिर्फ फिल्म में देखेंगे ना तो सब चीज़ ठीक है, वो मैनेज कर लिए, वो सब ठीक है, रहने का सिर्फ भीड़। सोच के यहाँ आए थे 2 दिन बाद, हमको ध्यान वो उसमें थोड़ा गड़बड़ी हो गई। हाँ हाँ, सब चीज़ आसपास है, होटल भी पास में, सब ठीक, सब खाने के लिए भी सब चीज़ है पास में। और दूसरा बात, एक बात बताओ हमारे सब्सक्राइबर्स को, ये जो दर्द कितना है आपको? सर एक्चुअली मेरा तो ये 14th ऑपरेशन है, मतलब बाप रे, वो बाकी सब सर्जरीज के। हाँ तो मेरे लिए तो ये लगभग कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। अरे यार, ये थाई का हाँ 17 इम्प्लांट्स थे पूरे बॉडी में, वो पूरे रिमूव हुए हैं और वो सब, तो उसके तो ये जो सारे सर्जरीज आपके हुए हैं सबसे कम बोल सकते हैं आप? वाओ, अच्छा बात जो बोल रहे हो, बिकॉज हमने भी आपको एक्सटेंडेड जीनियोप्लास्टी और बोन कट करके किया है। अगर आप अभी तक आपने स्कैन लिया नहीं है, नहीं। जब आपका स्कैन होगा वो डॉक्टर आपको दिखाएंगे मधु, तो आपको पता चलेगा कि क्या है। नहीं नहीं साहब, अभी तो आप बाहर से देख रहे हैं, जब अंदर से देखोगे तो आपको अरे इतना हुआ है क्या, ऐसा लगेगा महसूस। तो फिर मतलब अभी ये बता रहे हैं ना कि दर्द नहीं हुआ, बहुत ही कम्फर्टेबल था, तो मैं बहुत बहुत खुश हूँ ये सुन के। फिर भी ये आपका इजी सर्जरी हुआ है, मतलब दर्द के इससे रिकवरी भी अच्छा था, अच्छा क्या ले लो, 4 हफ्ता लगेगा मिनिमल हीलिंग के लिए, तब तक ना यू हैव टू टेक गुड रेस्ट। हाँ सर, सेमी सॉलिड फूड खा सकते हैं, और 1 हफ्ता सेमी सॉलिड, उसके बाद नॉर्मल डाइट, बाकी जॉ में कुछ भी नहीं है तो ऐसा नहीं लगना, साइड में नहीं लगना, ऐसा नहीं लगना। हाँ हाँ बस क्लियर छोड़ दीजिए, जो भी स्टिचेस अंदर हैं वो 4-5 हफ्ते में निकल जाएंगे अपने आप, सब कुछ अपने आप निकल जाएगा, ठीक है ना? ओके सर, चलो फिर बाय बाय। बाकी सारी सर्जरी देख के बड़ा बड़ा लगता है, ऊपर वाला आपको नवाज आता है सर, ये बात धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू, धन्यवाद, ओके मिलते हैं।